Dear students, today we will go through chapter 3, that is about multiplication. I have taken only few exercises to make you understand, because rest of the exercises I am very much sure that you yourself will do that. So here we go. Exercise 3A. 1. To build the multiplication table of 16. इसमें हमने मल्टीप्लीकेशन टेबल 16 का बिल्ड करना है और यू कैन डू दिस वे. कैसे? तो 1 इंटू 16 इक्वल टू 1 इंटू विद इन ब्रैकेट 10 प्लस 6. वाई दिस 10 प्लस 6? बिकॉज ऑफ दिस वन 16, दैट इज 10 प्लस 6 योर 16. नाउ इक्वल टू यू हैव टू मल्टीप्लाई वन विद दिस टू नंबर्स. 1 into 10, take 1 into 6, 6. Don't forget to put the plus sign over here. Means, once you multiply this one, you will get 10 plus 6. Afterward, last step is, you have to count this and write your 16. This is the starting of the 16, table 16. Now, 2 times, 2 into 16 is equal to 2 into within bracket 10 plus 6. Again 10 plus 6, because of this one you just wrote these 2 over here and you have to write about this 16. So 10 plus 6, here 16. Now you have to multiply these 2 with these 2 numbers. 2 into 10 equal to 20 plus 2 into 6 equal to 12. Now you have to add this one. 20 plus 12 is equal to 32. Means 16 twos are 32. This way you have to carry on with up to 10 times. Last one is, means you have to carry 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, up to 10. 9, 10. Fine. So 10 into 16 is equal to, you have to write this 10 over here, this one, ye wala, into within bracket 10 plus 6. 10 plus 6 is this one, 16. Equal to 100. Why? Because 10 into 10. 100 plus sign, ye wala, 10 into 6, 60, equal to 160. Means 16 tens are 160. This way, you have to build the multiplication table of 16, as I am telling you, and rest of the work you have to do yourself. Now, number 2. Find the product using the multiplication table. A, 16 into 13. ये दिया गया है और आपने इसको multiplication table के आधार में ही बनाना है, जो कि स्टार्टिंग में मैंने यहाँ पे ये 16 के टेबल में आपको बताया. तो ये इतना सारा नहीं लिख देना है, बस एक वन मीन्स कोई एक ये. तो यहाँ पे 6 इंटू 13 मीन्स यू हैव टू राइट अबाउट 6 13 टाइम्स. फाइन, 6 इंटू 10 प्लस 3, 10 प्लस 3 विल बी सो मीन विद इन ब्रैकेट इक्वल टू 60. बिकॉज ऑफ दिस 6 into 10, 60, plus sign, 6 into 3, 18. Overall, you will get 78 by adding these two numbers. Means, 6 thirteens are 78. Now, exercise 3B. Fill in the blanks. This is number 2. Fill in the blanks. A, 6 into 5 into 30 into 0 will always be equal to 0. Because of this 0, the answer will be 0. B, 7 into 2 into 10 into 1, and you will get the answer 140. Number 3, find the product.
16 into 100 will be 1600. इसमें आपने इस वाले में आपने ना रफ करने की जरूरत बिल्कुल नहीं है. अलग से लाइन खींचा, रफ किया, फिर ऐसे लिखा. इसमें सिर्फ आपने क्या करना है, ये 16 into 1 देख लो, 63 into 1, तो 63 into 1 will be 63. और आपने देखा है कितने जीरोज है यहाँ पे, 2 zeros are here, put 2 zeros over here, then you will get direct answer 6300. अब इसके लिए एकदम से अलग रफ करने की जरूरत नहीं है कि 63 लिख दिया, 100 लिख दिया, फिर ऐसे ऐसे करके. ओके, नंबर 4, फाइंड द प्रोडक्ट 53 into 60. इसके लिए भी आपने वही चीज, मैं ये समझाना चाहूंगा कि रफ करने की आवश्यकता नहीं है, ये आप इसे डायरेक्ट कर सकते हो. जैसे आप ये 6 से इसे को मल्टीप्लाई कर लो, 6 3 18 carry 1 एंड 6 5 30, दैट कैरी 1 विल बी प्लस 1, दैट इज 31. तो 318 लिख दिया. और अब आपने इसमें देखना है हाउ मेनी जीरोस आर हियर, ओनली 1 सिंगल जीरो, पुट सिंगल जीरो ओवर हियर, यू विल गेट द आंसर 3180. नाउ एक्सरसाइज 3G. नंबर 1, एस्टिमेट द प्रोडक्ट बाय राउंडिंग ऑफ टू द नियरेस्ट 100. यहाँ पे ए में जो प्रोडक्ट दिया गया है ना, इसके एस्टिमेटेड वैल्यू निकालने हैं टू द नियरेस्ट 100 पे. तो सबसे पहले आप ऐसा लिख लो, 689 420 इनटू का साइन. अब आपने इसको सबसे पहले इसका एस्टिमेटेड वैल्यू निकालना है, राउंड ऑफ फिगर निकालना है. तो 689 का हो जाएगा 700, 420 का हो जाएगा 400. ठीक है, अब ये सवाल ये है कि ये 689 700 ही क्यों होगा, 420 400 ही क्यों होगा. तो इसके लिए मैं ये समझाना चाहूंगा. तो यहाँ पे कह रहा है नियरेस्ट 100, तो हमने देखना है ये वंस, ये टेंस, ये 100. 100 प्लेस पे यहाँ पे क्या है, 6 है, और इस वाले में 100 प्लेस पे क्या है, 4 है. अब इन दोनों में देखना है ये है कि इन दोनों के राइट साइड में जो डिजिट है, जैसे यहाँ 6 के राइट साइड में डिजिट 8 है, 4 के राइट साइड में डिजिट 2 है. अब इन दोनों में ये कंपेयर करना है, ये फाइंड आउट करना है कि ये नंबर्स अगर 1 2 3 4 के अंदर है राइट साइड वाला नंबर, तो जो पूछ रहा है नियरेस्ट 100, तो उसमें कोई चेंजेस नहीं होगा, नंबर एज इट इज रहेगा और राइट साइड के डिजिट्स 0 हो जाएंगे. लेकिन अगर राइट साइड में 5 6 7 8 या 9 डिजिट्स हैं, नंबर्स हैं, तो वो जो 100 पूछ रहा है, 100 नियरेस्ट 100, वो प्लस 1 हो जाएगा. दैट इज वो जो भी 100 प्लस पे नंबर है वो एक ज्यादा नंबर हो जाएगा, प्लस राइट साइड में जो है वो जितने भी डिजिट्स हैं वो 0 हो जाएंगे. अब यहां पे देखो जो समझाया है उसके अकॉर्डिंग टू 100 प्लस पे 6 है, ठीक, उसके राइट साइड में 8 है, तो इट कम्स अंडर 5 6 7 8 या 9. तो ये 6 जो है 6 प्लस 1 हो जाएगा, दैट इज 7, और ये 2 डिजिट्स विल बी 0. तो ये 689 700. अब ये 100 प्लस में यहां पे 4 है, राइट साइड में 2 है, यहां पे क्या है, इट कम्स अंडर 1 2 3 4. तो इसका क्या रूल है, 100 प्लस चेंजेस नहीं होगा. हाँ, उसके राइट साइड के जितने भी डिजिट्स हैं वो 0 में कन्वर्ट हो जाएंगे, जैसा कि यहां पे मैंने बताया, 420 विल बी 400. ठीक है, अब इसका हमें प्रोडक्ट निकालना है. सबसे पहले एक चीज और जान लो, या 689 रहे या 700 रहे कोई भी, तो इसे कहते हैं मल्टीप्लिकेंड. मल्टीप्लिकेंड, अब ये मल्टीप्लाई करना है, या 420 रहे या 400 है, कहने का मतलब है कि कोई सा भी जिसे भी मल्टीप्लाई करो, तो हो गया ये मल्टीप्लायर. एंड जब आप इसे मल्टीप्लाई करते हो, फाइनली यू गेट द दिस आंसर विल एज प्रोडक्ट. नाउ यू
got the product of 700 and 400, that is 280000. So this answer is the estimated product of 689 into 420. So students, this is all for today, and your homework is to read and understand chapter 3 and try to do all exercises.